बिस्मिल्लाह जी सलाम। मैं उम्मीद करना सर ठीक ठाक हो सो वालो सो काजी कुत्था मौजूद है काजी रठवा हरयाम पुल पर तुसें पुल नहीं सारी सूरत हाल दसने जी। हाले जी ताज़ा तीन अपडेट है तुसां वास्ते कि पुल पर हाले लुक बानी शुरू नहीं ने की। पुल ने हाले सफाई ना कम जारी है तुस तक्की सकते हो कि सफाई कर लगे। सफाई तो बाद तवक्को की जानी है कि हो सकना शाम जियां लुक पई जाए। अगर अज शामी ना पई तो कल कल हो सकता कि मुकम्मल शुरू करी दें लुक बानी। बाकी इस जो रोड ना लैवल किते या ये तुसें नज़र आ रही है उसी जो कोई पुल पर निक्का कम रह गया सफाई वगैरह करना उस तो बाद ये जी लैवल की ने इसी क्या कर लगे पानी लान लगे तराई लान लगे। जरा फिलहाल जी सूरत हाल है उस तो बाद मिरपुर साइड उस साइड ही तुसा की जोड़ सा मिरपुर साइड की जी ताज़ा तीन अपडेट है वो तुसा की दसा कि मिरपुर साइड कमकाज कै जा रही है। फिलहाल नाल है तुसें नज़र आ रही है उस जे दरम्यानी जगह ने खाली तुसें नज़र आ रही है। इत्थै रख लगे हाले पड़ियाँ ठीक है ये पड़िया रख लगे जी प्यादल जगह टूरने लिए मुखबता लियो तो होर सुनो परदेसी तुसा क्या हाल है ठीक है खैर खरीद है। तो बाकी तुसा नालों नाल वीडियो तकने वो मुकम्मल तुसा की मुकम्मल अज नहीं ताज़ा तीन अपडेट देने जी रठवा हरयाम पुल नहीं कि पुल पर कमकाज कै जारी है। इस पुल की बिल्कुल तुसें नज़र आ रही है उसी कि बिल्कुल खाली करी छोड़िया ने ये जिथे जिथे किते इसने रोड ना लैवल उसी तराई लान लगे बिल्कुल इसी खाली करी है साफ सुथरा करी है सफाई करी है। उस तो बाद इस पर जरा अगला और कम जिस तुसा की इंतज़ार है बेसब्री नाल और असा की इंतज़ार है वो कम है कि इस पर लुक जी मेन रोड है जरा पुल ने जी रोड है इस पर लुक बाई जैसी तकने जल्दी लुक पे जरूर जरूर तुसा की काजी ताज़ा तीन अपडेट देसी कि रठवा हरयाम पुल पर लुक ना कम शुरू हो गया। फिलहाल जी है ये रठवा हरयाम पुल पर लुक नियाँ क्या कर लगे तैयारियाँ कि तैयारियां कर लगे बिल्कुल इसी अपरू खाली करी छोड़िया ने जे इत्थे पेस न लेबर ने जे कैबनस न वो सारे इतों चेई छोड़े ने अपरू तुसें नज़र आ रही है उसी कि बिल्कुल पुल खाली हो गया। बाकी ये साइडा पर कम जारी है जड़ियाँ ये पड़ियाँ रखन लगे ठीक है। फिलहाल जरा ये कम है ये पड़ियाँ छड़ियाँ रख लगे। बाकी मंगला डैम पानिया च दिन ब दिन इजाफा होने लगे आ।
ਇਹ ਪੁੱਜੀ ਹੋਏ ਆ ਜੀ ਮਿਰਪੁਰ ਸਾਈਡ। ਮਿਰਪੁਰ ਸਾਈਡ ਇਹ ਜਿਹੜੀ रोड है इसने सैटिंग करने लगे इसी बराबर करने लगे। ये तक एजा खड्डा सी इसी पड़े लगे बिल्कुल इस पर रूला शूला सारा किज इस पर फेरे लगे ताकि इस पर नाल ही बराबर कुत्था जियां इस पर लुक पैसी यही तुसा कि दसने कि बिल्कुल इन्ना जी रोड ना है मिरपुर साइड इसना ही कम जारी है। ये जी तुम नज़र आ रही है ये मिरपुर साइड है तुम नज़र आ रही है उस रूला इस पर फेरे लगे वो उत्थे जियां ये बनसे मुकम्मल लुक इस पर पैसी फिलहाल जी है इसने सैटिंग करने लगे। सैटिंग तो बाद फिर इस पर लुक ना डायरैक्ट लुक केड़ी साइडू बानी शुरू कर सकते मैं तुसें बां कि लुक बानी शुरू कर सकते इस्लामगढ़ वाली साइडू। ठीक है इस्लामगढ़ वाली साइडू लुक बाने बाने फिर सन मिरपुर साइड तो मिरपुर साइड जी सूरत हाल है वो बिल्कुल है जी बजी पई है। ठीक है इस जियां जी है सूरत हाल इत्थे जियां तकरीबन इस पर लुक पाई जैसी ये जरा मोड़ है। बाकी इत्थे ना तुसें कि व्यू दसने माशाल्लाह खूबसूरत जहा व्यू तुसां बाकी तक्को सुनो तो जरा कोई कम काज मजीद इस पर जारी है वही तुसें कि दसा लेकिन फिलहाल जरा कम जारी है वो मिरपुर साइड रोड ना कम जारी है। हाले जी मिशनरी सारी आई है इस्लामगढ़ लेकिन हाले लुक बानी ने शुरू की कि कै बार प्रूफ बिल्कुल साफ करी तो ये जी रोड है इसी सही करी तो उस तो बाद फिर इस्लामगढ़ साइडू इस पर लुक बानी शुरू कर सन।